आपके घुटने में कट कट की आवाज क्यों आती है? आप चलते हैं और आपके घुटने में हर मूवमेंट में क्लिक की साउंड आती है, जो कि कभी-कभी आपको सिर्फ महसूस होती है और कभी-कभी तो बाहर भी सुनाई देती है कि आपके घुटने में टक टक या कट कट की आवाज आ रही है। तो ये किस वजह से आती है, इसके क्या कारण है और ये कैसे ठीक होगा, ये समझाने के लिए आज का वीडियो आज हम लेकर के आए हैं। इसको ध्यान से देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर नीरज श्रीवास्तव। मैं आर्थोस्कोपी और स्पोर्ट्स इंजरी सर्जन हूं और जॉइंट सर्जन हूं। मैं स्कोपी क्लिनिक वाराणसी में प्रैक्टिस करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ये जो चैनल है ये आपके जॉइंट रिलेटेड और लिगामेंट रिलेटेड प्रॉब्लम्स को समझाने और उसको दूर करने के लिए बनाया गया है। तो एक जो क्वेरी हमसे हमारे सारे पेशेंट, चाहे क्लिनिक में चाहे हमसे ऑनलाइन भी ये बातें करते हैं कि हमारे घुटने में से कट कट की आवाज़ आ रही है, इसका क्या उपाय है, इसके लिए क्या करना है। तो देखिए, इसको हम 3 श्रेणियों में रखेंगे कट कट की आवाज़ आना। सबसे पहली श्रेणी जो होगी, जो हमारे ओल्ड पेशेंट हैं, जो कि 50 के ऊपर या 60 के ऊपर हो गया, उनके घुटने में से कट कट की आवाज़ आना, उसका अलग कारण निदान है। एक श्रेणी हुई जो हमारे यंग पेशेंट हैं, उनमें कोई चोट भी नहीं लगी, जो कि 20 से 30 साल के बीच हैं, उनके पैरों में कोई चोट भी घुटने में नहीं लगी, फिर भी कट कट की आवाज़ आती है। उनका क्या कारण है वो अलग है। तीसरे जो हमारे पेशेंट हैं, जिनका कोई भी लिगामेंट या किसी भी चीज़ का, मेनिस्कस का या कोई भी और सर्जरी घुटने की होती है और उसके बाद अगर कट कट की आवाज़ आती है, तो उसके लिए क्या करना है। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं जो पहली श्रेणी आती है हमारी, जो हमारे बुजुर्ग या ओल्ड पेशेंट हैं। तो देखिए, जो बुजुर्ग हमारे पेशेंट हैं, उनके घुटने में से कट कट की आवाज़ आने का जो मुख्य कारण है वो है ऑस्टियोआर्थराइटिस। आपके घुटने में गैप की कमी या कार्टिलेज का घिसना या ग्रीस की कमी या लबाब की कमी, जो आम भाषा में हम लोग बोलते हैं, अगर वो बीमारी आपकी हुई, तब आपके घुटने में से कट कट की आवाज़ आने लगती है। जैसे कि हम अपने एक पुराने वीडियो में भी बताए हैं कि घुटने का दर्द क्यों होता है और उससे निजात पाने के क्या तरीके हैं, उसमें ये पूरी डिटेल में ये बताया गया है। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी शेयर्ड है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि घुटने में ऑस्टियोआर्थराइटिस, दर्द या फिर कट कट की आवाज़ क्यों आती है, उसका क्या कारण है और उसको ठीक कैसे करें। उसमें ये बताया गया है कि आपकी जो घुटने का जॉइंट है ये फीमर और टिबिया के बीच बनता है। इसके बीच में जो कार्टिलेज होता है, उसमें जब घिसाव हो जाता है या फिर जो उसके अंदर जो ग्रीजिंग है, जो उसके अंदर लिक्विड पदार्थ होता है, वो जब कम हो जाता है, तो आपके हड्डियों के बीच में घर्षण या फ्रिक्शन होने लगता है, जिसकी वजह से कट कट की आवाज़ आती है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि उम्र के साथ आपके मेनिस्कस के फट जाने की वजह से वो भी क्लिक करता है आपके हर मूवमेंट में, जिससे कि कट कट की आवाज़ आती है और ये बहुत ही पेनफुल भी होता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपके घुटने में से छोटी छोटी गोलियां, बॉल्स बन गई कार्टिलेज के टुकड़े टूटने से, वो भी घुटने में फंसते हैं और कट कट की आवाज़ आती है। अब इसका इलाज क्या है? तो जैसा कि अपने पुराने वीडियो में हमने बताया है कि इसका जो इलाज है वो अपना वजन कम करना, ज़मीन पे बैठना और सीढ़ी चढ़ने का परहेज करना, और जो एक्सरसाइजेज आपको हमने अपने घुटने के दर्द के वीडियो में बताया हुआ है, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वो एक्सरसाइज है, उसको करने से आपके दर्द में और कट कट की आवाज़ में कमी होगी। जो दूसरा एक सबसेट हुआ, जो हमारे यंग पेशेंट हैं, जो कि 20 से 30 साल के बीच है, जिनको कभी चोट भी नहीं लगी पर उनके घुटने में कट कट की आवाज़ आ रही है। तो देखिए, इसमें 2 मेन कारण होते हैं कट कट की आवाज़ आने का। जो सबसे पहला मेन कारण होता है वो होता है पटेला मालट्रैकिंग, कि जो हमारा ये घुटना है ना, वो ऐसा है, फीमर बोन है, टिबिया बोन है, बीच में ये कार्टिलेज है और ये पटेला है, कटोरी। जब घुटना मुड़ता है तो ऐसे ये ग्लाइड करती है इस ग्रूव के अंदर, ये जो खांचा बना है इसके अंदर आपकी पटेला ग्लाइड करती है। तो अगर आपका पटेला माल ट्रैकिंग है, मतलब क्या हुआ कि अपनी जगह पे बीच में ना होकर थोड़ा साइड में खिसका हुआ बाहरी तरफ, लैटरल माल ट्रैकिंग जिसको बोलते हैं, तो ये हर बार मुड़ेगा और ये क्लिक करेगा। साइड से भी देखेंगे तो ये क्लिक करेगा। ये क्लिक्स आपको शुरुआत में पेनलेस होते हैं, बाद में पेनफुल होते हैं। ये यंग फीमेल्स में सबसे कॉमनली पाया जाता है, जो कि 17-18 साल की लड़कियां या फिर 20-25 साल के जो जवान औरतें हैं, उनमें ये बहुत कॉमनली पाया जाता है पटेला माल ट्रैकिंग। इसको ठीक करने का तरीका क्या है कि जो हमारी मसल्स है इस तरफ की जंघा की, जो क्वाड्रिसेप्स की वीएमओ मसल है, इसकी स्ट्रेंथनिंग करते हैं, जिससे कि पटेला आपका बीचों बीच सेंटर हो जाता है और आपका पेन कम हो जाता है और आपकी कटकट की साउंड भी कम हो जाती है। इसमें भी सीढ़ी चढ़ना, जमीन पे बैठने का परहेज करना होता है, क्योंकि उसी में आपका पटेला जो है वो जॉइंट के अंदर आता है। तीसरा एक कारण जो होता है वो होता है डिस्क्वायर्ड लैटरल मेनिस्कस। ये जो आपकी गद्दी होती है बाहर की तरफ, लैटरल मेनिस्कस जो होता है, वो किसी किसी में जन्म से ही एबनॉर्मल शेप में होता है, ज़्यादा गोल होता है, जिसको कि डिस्क्वायर्ड लैटरल मेनिस्कस बोलते हैं। तो वो भी आपको कट कट या कभी कभी एक थर्ड की तरह सुनाई देता है,
शुरुआत में ये पेनलेस होता है, पर बाद में ये टीयर जाने की वजह से पेनफुल हो जाता है। इसको ठीक करने का तरीका आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी होती है, जिससे कि मेनिस्कस की बैलेंसिंग की जाती है। जो आपको माल्ट्रैकिंग पटेला की जो VMO स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज है, वो भी आपको हम बताते हैं कैसे करना है। तो जिस तरीके से वीडियो में दिखाया जा रहा है उस तरीके से एक्सरसाइज को करना है VMO स्ट्रेंथनिंग। इसको करने से आपका जो वास्टस मीडियलिस ऑब्लिकस मसल है ये स्ट्रांग होगी और पटेला आपका सेंटर्ड होगा और कट कट की आवाज कम होगी और पेन भी कम होगा। अब जो तीसरा सबसेट मैंने आपको बताया कि जो पेशेंट हैं जिनमें की कोई लिगामेंट की या मेनिस्कस की या किसी भी तरीके की कोई सर्जरी या फिर नी रिप्लेसमेंट अगर हुआ है तो उनको पैर मोड़ने में कट कट के साउंड्स आते हैं। तो उसमें सबसे बड़ा कारण जो है वो है आपका जो आपकी जंघा की जो आपकी क्वाड्रिसेप्स मसल है उसकी वीकनेस। उसकी वीकनेस होने से जो आपका पटेला है उसकी ट्रैकिंग ठीक नहीं होती। तो उसमें उसका प्रॉपर रिहैब अपने सर्जन द्वारा बताया हुआ करने से एक अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट से मिल करके, जैसा कि आपको अपने हम पुराने वीडियोस में भी बताए हुए हैं कि क्या एक्सरसाइजेस करनी किसी भी लिगामेंट या मेनिस्कस सर्जरी के बाद, तो अगर वो एक्सरसाइजेस आप अच्छे से करेंगे तो आपका पटेला सेंटर्ड रहेगा अपने फीमर के ग्रूव में ही। वो जैसा कि मैंने बताया जो पटेला है ये अगर सेंटर्ड है मतलब कि इस ग्रूव के अंदर अगर ये स्लाइड कर रहा है तो बिल्कुल भी आपको कट कट की आवाज नहीं आएगी। किसी भी सर्जरी के बाद जो आपकी जंघा की मसल है इसमें वेस्टिंग होती है, इसमें पतलापन आता है जिससे कि आपकी पटेला सेंटर में नहीं रह जाती है। एक्सरसाइज करिए, ये सेंटर में आ जाएगी। इस कट कट की आवाज से परेशान नहीं होना है, इस सिर्फ रिहैब से ही ठीक हो जाएगा। इसमें आपके लिगामेंट के ढीले होने या मेनिस्कस के फटने जैसा कोई भी चीज नहीं होता है। तो ये 3 सबसेट आपको हमने डिटेल में बताए हैं कि कट कट की आवाज के लिए क्या करना है। वो पेनफुल हो चाहे पेनलेस हो, उसका यही इलाज रहता है। शुरुआत में ये पेनलेस इलाज ये पेनलेस हो सकता है कट कट की आवाज, और बाद में धीरे धीरे ये पेनफुल भी होने लगती है बिकॉज पटेलोफीमोरल कार्टिलेज में भी डैमेज होने लगता है। तो इन सबको करने से आप ठीक हो जाएंगे। अगर इसके बाद भी आपको कोई डाउट्स होते हैं तो हमसे आप कमेंट सेक्शन में लिख करके पूछ सकते हैं, हम आपको इसका जवाब देंगे। अपना ख्याल रखिए, अपने घुटने का ख्याल रखिए।